मजबूत बनाने बातों बातों में समझाने किरणों किरणों पाओ धरती आसमां से नीचे उतनी एक नई सुबह बेपरा नई सुबह एक नई सुबह धर्म नजारा जदों दी तस्वीर दा धर्म नजारा ਜਦੋਂ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਦਾ ਪੈਨ ਹੈ ਫੁੱਲੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣ ਸਸੀਰ ਦਾ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم وعلیکم السلام آج آپ کی ملاقات میں نے کچھ ایسے مہمانوں سے کرانی ہے کہ وہ پاکستان فلم انڈسٹری کا فخر ہمارا سرمایہ افتخار اور بہت ساری خوبصورت ان کی فلمیں اور ایک کے بعد ایک فلم ان کی ایسے ہٹ ہوتی چلی گئی کہ جس نے ان کا نام پردہ اسکرین پر ہم سب کے لیے بہت متعارف کرا دیا ہم سب انہیں بہت چاہتے ہیں بہت سراہتے ہیں میرے ساتھ ہوں گے آج معمر رانا اور مہناز رانا اچھا اب میں آپ کو ویسے اب تو میں نے سرپرائز ہی کھول دیے تو اس لیے پیچھے کوئی بات نہیں آیا میرا جب واز ان کراچی چار سال میں رہا تو یہاں سے لاہور سے بلہ بھیجا گیا ابو کی طرف سے اور بیوی نے مجھے بلہ مارا کہ آپ کو باڈی بنانی ہے جاؤ جم جانا ہے ٹھیک ہے اور اس کے بعد میں آپ کو جن بات بتاؤں جم کرنے سے اتنا کچھ سکون آتا ہے اور اتنے آپ فریش فیل کرتے ہو اپنے آپ کو اینڈ آئی ایم جسٹ لونگ اٹ گریٹ تو ہمارے زبردست ہیرو آپ کو اپنی ویسے اتنی فلمیں ہیں نا دیوانے تیرے پیار کے سے شروع ہوئی اور نکی جی ہاں اور کڑی کو ڈالنا پہلی فلم پہلی کڑیوں کا ڈالے دانا ہاں جی لیکن وہ فلم سے زیادہ ایک دم سے دیوانے تیرے پیار کے ہٹ ہوئی تھی دیوانے تیرے پیار کے سولو فلم ہٹ ہوئی تھی اس میں سب ساتھ تھے محسن بھائی تھے گلو بھائی تھے لیکن دیوانے تیرے پیار کے واز مائی سولو جہاں سے ایک دم سے معمر رانا بکیم معمر رانا اور وہیں سے مجھے مہناز بھی ملی تھی تو یہ تو ہم جاننا چاہیں گے کہ مہناز بیگم صاحبہ کا نام ہے اور ان کی ملاقات فلم میں کیسے ہوئی تھی ہم لوگ فلم کی شوٹنگ کر رہے تھے ایک دنیا دیکھے گی تو اسلام آباد گئے تھے تو وہاں پہ مجھے مہندی پہ ایک دوست کی بہن کی مہندی تھی وہاں پہ وہ نظر آئی مجھے وہ اچھی لگی مجھے ان کے بال اچھے لگ گئے میں نے کہا بال اچھے لگ گئے اور میں نے سمپل سیدھا میں نے کہا کہ ڈو یو وانٹ ٹو میری می تو آپ نے ایسے کر کے تو نہیں کہا تھا ڈو یو وانٹ ٹو میری می بال اچھے لگے نہیں میں نے کہا تھا ڈو یو وانٹ ٹو میری می ہم سب کا یہ ماننا ہے نا کہ کشمیر کے لوگوں کا حق ہے کہ ان کو ان کا حق ہے خود ارادیت دیا جائے ان کو وہ آزادی دی جائے جس کے لیے وہ ایک عرصے سے سٹرگل کریں وی آل بلیو ان دیٹ اور اس میں میرا جو آپ نے ٹیزر اگر دیکھا ہو تو اس میں لاسٹ شارٹ میں میں یہی کہتا ہوں کہ ہم کشمیر لیں گے ہمارے اتنا پیارے سے ہیرو یہاں پر ہیں اور ان کے ایک گانا تو آپ لوگوں کو ازبر ہے ابھی جب چلیں گے ان کے سانگز تو ہر سانگ وہ ہے جو ہم سب کے دلوں کی دھڑکن ہے اس لیے کہ جتنے ہٹس اور جتنے سپر ہٹس معمر رانا کے حصے میں آئے ہیں وہ کم ہی فلم سٹارز کے حصے میں آئے ہیں اس ایرا میں سپر سٹار آف ٹائم اس ہیئر سو اب ہم پلے کریں گے آپ کے خوبصورت سے کچھ گانے اور ہم آپ کو ایک ٹریبیوٹ پیش کریں گے اینڈ وی وڈ آلسو لائک ٹو سی کہ آپ ان گانوں کو آج کیسے فیل کرتے ہیں ان کے بارے میں آج بھی میں وہی فیل کرتا ہوں قسم سے مجھے وہی یاد آیا تھا کہ میں نے کھانا نہیں کھایا ہوا مجھے ڈانس کرنا ہے پلے کیجیے گا آج ہم مل رہے ہیں دا فٹ دا اسمارٹسٹ ہیرو جنہوں نے اپنے آپ کو بہت اچھا مینٹین کیا ہے میرے ساتھ معمر رانا ہے میرے ساتھ مہناز رانا ہے امیزنگ یہ جو میں ابھی ریزلٹس دیکھ رہی ہوں اسکرین کے اوپر آپ کو بھی دیکھ رہی ہوں یہ تو سپرب مہناز جی آپ کا بیٹھ کہاں ہے I still have it رکھا ہوا واہ سو یہ بڑا کمال کا بیٹھ ہے بھائی آپ نے میاں کو سیدھا کر دیا
नहीं एक्चुअली इनकी बैक इंजरी हुई थी, उसके बाद इन्होंने ट्रेनिंग छोड़ दी थी. घोड़े से गिर गए थे किसी शूट में, तो आफ्टर दैट ही टोटली लेफ्ट ट्रेनिंग और नहीं कर सके 5-6 साल. एंड देन सडनली आई रियलाइज कि नहीं भाई लेट्स डू इट टुगेदर. और हम 12 years नहीं कर सके थे. तो उसके बाद इनको एक जुनून आया कि नहीं अब मैंने करना है. एंड आई सेड आई एम विद यू. और वो जुनून मुझे नहीं आया था एक्चुअली. मैं पहले बता चुका हूँ वो मुझे ही शुरू हुआ था. बल्ला लाहौर से आया था और कराची पढ़ा था. अच्छा तो देन वी स्टार्टेड और ये अब इट्स बीन अ एंड She is my gym partner, but she also goes to the gym. Oh, आपने इकट्ठे gym buddies हैं? बिल्कुल. Very good. So एक treadmill पे आप होते हैं तो दूसरे पे आप. ये जब लगा रहे होते हैं muscles तो आप क्या कर रही होती? Actually अब हम weight training पे आ चुके हैं. अब treadmills खत्म हो चुकी हैं because वो सिर्फ शुरू. That's the beginning. जाहिर है. उसके बाद आप दोनों मुझे पता चला कि बहुत अच्छे fitness trainer भी हैं आप. ये तो माशाल्लाह लड़कों को करता है. अच्छा माशाल्लाह. Yeah and नहीं तुम लड़कियों को करने नहीं देती. Actually, I take all the girls now. लड़कियों को मैं अपने पास ले आती हूँ. लड़कियों को अपने पास ले आती हूँ. अच्छा ये तो he is head over heels in love with you. माशाल्लाह हमारा हीरो इतना स्मार्ट सा बंदा. और उन्होंने कहा कि मैंने तो on knees जाकर कहा कि will you be mine. बिल्कुल ऐसे ही हुआ था. तो मतलब आपको भी डर रहता है कि लड़कियां ना पास जाएं हीरो के ज्यादा? नहीं मेरे सामने गिरती हैं इसके ऊपर कोई बात नहीं. चलता है इज़ अ सुपरस्टार तब चलता है. कोई इनसिक्योरिटी कभी कोई डर? अगर हीरो के ऊपर लड़कियां नहीं गिरेंगी तो फिर वो हीरो नहीं रहेगा. मुझे लगता है ये आज बोल दिया. सुन लो मुझे लगता है मोमन आपने सिर्फ बाल नहीं देखे और भी बहुत सारा टैलेंट है मेहनाज में. अरे टैलेंट मुझे बाद में पता चला था बिकॉज शी हैंडल्स एवरीथिंग. प्रोडक्शन हैंडल करती है मेरी और जिस तरह इसने हैंडल किया प्रोडक्शन मेरे ख्याल से प्रोडक्शन इसको देख के मुझे ऐसा लगा कि प्रोडक्शन बहुत इजी काम है यार. तो आई एम सो लकी कि जिस तरह ये हैंडल करती है सारी प्रोडक्शन. मेरी मोहम्मद राना से और राना फैमिली से कोई बहुत मुलाकात डेफिनेटली नहीं है. हमारी पहली दफ़ा मुलाकात हो रही है. मैं एडमायरर हमेशा से हूँ बिकॉज मोमी सॉरी बिकॉज मोस्टली लोग इंडस्ट्री में मोमी कहते हैं तो मैं अपने हीरो को मोमी जी. तो उनका जो एक क्रिस्मैटिक से अपेयरेंस थी तो मुझे हमेशा बहुत पसंद रही है. लेकिन आज एक छोटी सी बात जो मैं ज़रूर शेयर करना चाहूँगी आप लोगों के साथ. अभी हम लोग बैठ रहे थे मेरा जी आप आई और बैठ गई ब्रेक हो गई और मैं ब्रेक ले रही थी तो मैं खड़ी थी तो मोमी kept standing और लाइक अ वेरी जेंटलमैन उन्होंने मुझे इशारा किया कि आप बैठे और फिर मैं बैठता हूँ. ये वो जेस्चर है. हम लोग तो यहाँ रोजाना गेस्ट को हैंडल कर रहे होते हैं एंड बींग लेडी बींग फीमेल आप बहुत सारी चीजें जो है उनको देख रहे होते हैं और ओवरलुक कर रहे होते हैं. लेकिन सर आई रियली एडमायर I really admire the gentleman manners. Thank you so much. Again. ये वो छोटी छोटी बातें हैं जो बहुत सारे लोग जो स्क्रीन पे आते हैं उनके अंदर नहीं होती. They are not that heroic. Right. जो आपके अंदर. मैं इसमें एक बात बताऊं. एक तो आपका जारी बात है किस माहौल में आप पले बड़े हो आपकी परवरिश क्या है. तो मेरे ख्याल से जो मैं समझता हूँ कि औरत जो होती है उसकी इज्जत करनी चाहिए. और बस मैं यही कहूँगा कि मुझे मेरे माँ बाप ने भी सिखाया है और मेरे अंदर जो भी आया वो माँ बाप की वजह से है. तो जारी बात है कि अगर औरत खड़ी हुई तो आप क्यों बैठते हो फर्स्ट औरत का क्या आप बैठे. यही चीज़ें होती हैं कुछ जो काम करती हैं जिंदगी में लेटर इन लाइफ. तो मेराजी उन्होंने तो बताया कि उन्होंने आप पे देखी है खूबसूरत बाल एक खूबसूरत खातून एंड ही जस्ट एडमायर्ड यू. उन्होंने कहा ये इसको मेरी पार्टनर होना चाहिए. आपने क्या सोच के ये रिश्ता जो है मुझे सोचने का टाइम नहीं था. ही वाज अ सुपरस्टार एट दैट टाइम और मुझे तो फिल्म देखने की टिकट्स नहीं मिली थी बिकॉज एडवांस बुकिंग हुई हुई थी दीवाने तेरे प्यार की. तो इन्होंने सिनेमा बुक करवाया और पूरा सिनेमा जी लाइक ऊपर कॉलेजेस आए हुए थे. नैपजैक होता था इस्लामाबाद में. नीचे वाला मैंने बुक कराया था ऊपर ऊपर कॉलेजेस आए हुए थे लड़कियों के एंड लड़कियों के और फिल्म देखने के बाद इन्होंने मुझे प्रपोज किया वहीं अकेले सिनेमा में बैठ के. आपने फिल्म देखी? जी जी. वाह और क्या बात है. एंड ऑब्वियसली आई सेड यस. मतलब
इसका ख्याल था कि इसने भी लाल कोट पहना होगा, लाल जींस पहना होगा, येलो सूट वाला, लाइक पाकिस्तानी फिल्मों में एक ट्रेंड था ना मल्टी कलर्ड कपड़े और वो, तो आई वाज थोड़ी सी मैं हेजिटेट करती थी कि नहीं फिल्म है ये, सारी बात है एन इस्लामाबादियन गर्ल या लिटिल, तो वो जब मैंने देखा तो आई वॉज क्राइंग इन द एंड, तो उसने मुझसे पूछा आप रो क्यों रहे हो, मैंने कहा बस मुझे इसलिए रोना आ रहा है बिकॉज आई सी द पैशन एंड मोटिवेशन इन यू जो पाकिस्तान में लड़कों के पास नहीं है, एंटिल नाउ फरा आई स्टिल थिंक पीपल नीड टू लर्न, जो हमारे नए जूनियर्स आ रहे हैं उनमें रिस्पेक्ट बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, वो अपने एल्डर्स को बिल्कुल इज्जत नहीं दे, खवातीन को नहीं करते, खवातीन को नहीं करते, तो आप एल्डर्स का सोचें, अपने सीनियर्स का रिस्पेक्ट हम भूल चुके हैं, बिल्कुल, व्हिच इज सो इम्पोर्टेंट, व्हिच इज सो इम्पोर्टेंट, व्हिच इज सो ट्रू, एवरीथिंग एक छोटा सा टेन्योर होता है, एवरीथिंग डज गो अप फॉर अ व्हाइल बट बहुत तेजी से इंसान फिर नीचे आता है, बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल, आपने बहुत माशाल्लाह से अच्छे बंदे का इंतखाब किया और उन्होंने भी यकीनन बहुत अच्छा, आप लोगों की बड़ी अच्छी पार्टनरशिप एंड कंपैटिबिलिटी है, इस पे मैं दोबारा आऊंगी अभी, मगर फिटनेस के बारे में थोड़ी सी सर हमें और बताइए, इसलिए कि क्या ऐसा रूटीन, क्या चेंजेस की थी आपने अपने लाइफस्टाइल में कि इस दोबारा फिटनेस को ऐसे अटेन करना और मेंटेन करना, मेरे लाइफस्टाइल में सबसे बड़ी चेंज ये आई थी कि 5 से 6 जब बजते 5 से 6 शाम के आई एम इन द जिम एक घंटा लेकिन उसमें भी 30 मिनट्स में एक्सरसाइज करता हूँ। अच्छा। उसके बाद क्योंकि एक्सरसाइज ऐसी होती है, उसके बाद आधा घंटा मुझे रिलैक्स करना पड़ता है कहीं बाहर जाके किसी को मार ना दो। अच्छा, इतने वो हो जाते हैं, हाई होते हैं। ऑफ कोर्स आप हाइपर हो जाते हो, आप हाई पे चले जाते हो एक। तो वो जो आधा घंटा है मेरी मेरे दिन का, that counts a lot. That is something totally different. So that you need to control down इनका खाना मैं ही करती थी because trainer जो बताता था उसके accordingly मैंने meals change की, एक महीने ये खाना है, second month gain करना है, third month gain करना है, फिर ribbed में आना है, so you know उसकी एक पूरी routine होती है, ठीक है, और healthy food खाना चाहिए हमें, कोशिश करनी चाहिए, और please ये मैं सब औरतों को कहूँगी जो शादी शुदा है और ये कहती हैं कि शादी के बाद जिंदगी खत्म हो जाती है, it starts then, please अपने आप का, आप अब खुद फिट रहेंगी, योर हस्बैंड विल बी हैप्पी विद यू, विल बी हैप्पी विद यू, या इट स्टार्ट्स आफ्टर मैरिज अगर हस्बैंड अच्छा हो, अच्छा वरना इट एक्चुअली एंड्स, वरना वाकई खत्म हो जाती है, वरना खत्म हो जाती है, अगर मियां अच्छा मिल जाए तो एक नई जिंदगी शुरू हो जाती है, वरना खत्म हो जाती है। मैंने कई लोगों को देखा, मैंने कहा यार शूटिंग हो रही है, शूटिंग कर रहे हैं हम, सुबह जाता हूँ रात को आता हूँ, या मम्मी जिम कब करूँ, मैं कहा यार मैं भी तो सुबह अगर शूटिंग है 10-11 बजे 11-12 बजे जो भी शूटिंग है आप 10 बजे जिम चले जाओ, बिल्कुल, बिकॉज अब अगर मैं जिम नहीं करता तो मेरी बॉडी में कुछ होना शुरू हो जाता कि यार देयर इज समथिंग मिसिंग, लेकिन अल्लाह का शुक्र ये है कि अभी तक कोई ऐसा टाइम नहीं आया कि मैंने जिम नहीं किया। वेरी गुड, और ये इसमें बहुत सारा हाथ उनका है, उनके डर का भी है, कोई डर नहीं, नहीं, अब नहीं, अब नहीं, अब आदत हो गई है, अब एडिक्शन है, अब एडिक्शन है, अगर हम दोनों ना करें तो एक डिप्रेसिव मोड में इंसान चला जाता है, बॉडी मांगती है, योर बॉडी वांट्स सबको लगता है मसल बनाने का ये बेहतरीन तरीका है, शॉर्टकट है, ये शॉर्टकट है, शॉर्टकट, लेकिन वो लाइफ का भी शॉर्टकट, बिल्कुल, ठीक है, अगर आप स्टेरॉइड्स पे जा रहे हो तो आपको प्रॉपर साइकिल लेना पड़ेगा, ये वो कहते हैं जी बस लगा लिया बन गया, नो, एक्चुअली आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है और वेट्स तो होते ही होते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है आपकी डाइट, ठीक है, डाइट सबसे इम्पोर्टेंट, आप खा क्या रहे हो, डाइट मेक्स यू, ठीक है, मसल तो मतलब आपका मतलब वेट तो है ही है, लेकिन डाइट जो है वो वेट से ऊपर है, बिल्कुल सही। अच्छा, अब मुझे इजाजत दीजिए कि मैं एक ऐसी बच्ची को यहाँ पे बुलाऊं जो आपकी बहुत एडमायरर, आपकी बहुत फैन है, और उसकी जिंदगी की ख्वाहिश है कि शी वांट टू डांस विद यू, छोटी बच्ची है मनाजी, आप मतलब इजाजत देंगी, बड़ी भी होगी तो आप बड़ी को भी बुला ले। अच्छा, लेकिन हम ब्रेक लेंगे पहले, या श्योर, और ब्रेक के बाद मैं उसको यहाँ पे बुलवाऊंगी, सो एक ब्रेक के लिए हमें इजाजत चाहिए। जी जनाब, आज राणा फैमिली हमारे साथ है, हमारी द फेमस सुपरस्टार मोहम्मद राणा और बेगम साहिबा महनाज राणा जो है, और हमने मिलाया है नाश्ता मैंने और महनाज जी ने, और रखा है सामने, अब पता नहीं कौन सा किसका है, आपने चख के बताना है कि कौन सा ऑमलेट, पहले ऑमलेट में मिर्च
सामने देख के पहचान लिया, देख के पहचान लिया। अच्छा जी, अच्छा आप पराठे में बताएं कि कौन सा पराठा उनका है, कौन सा पराठा। दोनों पराठा, पराठा, चलो लेट मी ट्राई। एक पराठा उनका है और एक पराठा मैंने बनाया। डेफिनेटली आपने बनाया ये वाला। कैसे आपको पता? क्योंकि बट दिस इज वेरी नाइस, वेरी नाइस। यू लाइक इट? फर्स्ट शो पे, शो से पहले आ सकती हूँ घर पे? एवरी डे, जस्ट लेट मी नो व्हेन एवर। अच्छा जी, ये एक चाय का कप है और ये दूसरा चाय का कप है, कौन सी चाय? एक्चुअली होना ये चाहिए, ये आपकी और ये मेरा। नहीं नहीं, ये कैसे पता चला आपको? अब तो आपने चखी भी नहीं है। मुझे देख के पता चल गया। उसको ये भी पता है कि वो आधा कप चाय, वो पूरा कप चाय नहीं पीता। ये होते हैं मियां बीवी, यानी उन्हें एक दूसरे के, उन्होंने किसी चीज को टेस्ट नहीं किया, जस्ट बाय लुकिंग एट देम उन्हें पता है कि ये जो चीज है, ये चाय के लिए भी आना पड़ेगा। ये प्लीज आप शो का टाइम आगे कर ले, पहले परा घर पहले बजा के नाश्ता बना के बनाएंगे। हाउ अबाउट कि आप लोग रोजाना आ जाए करें ना, लेट्स गो। अच्छा, लेकिन मुझे हैरत हुई कि आपने एक जमाने से पराठे और इस तरह की चीजें नहीं खाई। मैं इसलिए कह रही हूँ ना, मैं भूल चुकी हूँ, एक जमाने में खाता। तो वो एक क्रेविंग नहीं होती की हम जिंदगी में मिस आउट कर रहे हैं? शुरू में होता था, अब बिल्कुल नहीं, बिकॉज मेरा प्रोटीन शेक इतना हैवी है। अच्छा, आई डोंट नीड दिस। अच्छा, और वो प्रोटीन शेक जो है वो आप मार्केट से लेते हैं, खुद घर में जो हर्बल टाइप के बनाते हैं? नहीं नहीं नहीं, मार्केट से। एंड इट्स गुड, आपको यूज करना चाहिए। जी बिल्कुल, प्रोटीन शेक मतलब हर किसी से नहीं लेना चाहिए, प्रॉपर ऑथेंटिक आउटलेट्स हैं और ऑथेंटिक लोग हैं, ठीक है, उनसे लेना चाहिए। बिल्कुल सही। जबरदस्त सा गाना हम प्ले करने जा रहे हैं और हमारा ग्रुप जो है वो उसके ऊपर एक जबरदस्त परफॉर्मेंस आप लोगों के लिए पेश करेगा। क्या बात है जी, मोहम्मद राना साहब के लिए खास तौर पे तालियां। Hero is always a hero. अब वो आप मतलब random जाते हैं बीच में, and you know what to do, how to do it. हाँ, उनको देख के बस शुरू हो जाते हैं। अच्छा, डांस करने का शौक भी है कोई अंदर? ज़ाहिर है आप हीरो हैं, तो हीरो को हमेशा डांस पे, घोड़ सवारी पे, इन चीजों पे थोड़ा सा प्रैक्टिस होती है, होती है, और ज्यादा ट्रेंड होते हैं। एक और चीज पे भी होती है, वो किस? रात को शूटिंग इसी टी शर्ट में की थी, ये देखो। ये बच्ची को, बच्ची ने प्यार किया था अभी यार। ये रात को पहन के नहीं, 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 ये देखो कुछ और चल रहा है, है ना, देखा? ये क्या है? ये लिपस्टिक है। इन बातों पे कहा जाता है कि वो झूठ बुरा नहीं है जिसको छुपाने के लिए कोई बच जाए। नहीं नहीं, हमारी वो उसको आप आई थी ना लाइबा, लाइबा को उन्होंने हम किया था। अच्छा, सेव कर रही है। हमारा इतना प्यारा सा हीरो है और हमारा इतना डिसेंट सा हीरो, एक दो इंडस्ट्री में हमारा बहुत डिसेंट सा हीरो आया। वैसे ये आपने बात जिसका कोई हमने स्कैंडल नहीं सुना, जिसकी कोई ऊटपटांग किस्म की खबरें इस तरह की हमने नहीं सुनी, तो वो हमें अच्छा लगता है कि वो इसी तरह से रहे, उनकी रेपुटेशन। खबरें तो बहुत थी लेकिन बच गया सामने, मैं बच गया। अच्छा गुड। अच्छा, हम ले लेते हैं एक ब्रेक और ब्रेक के बाद फिर आपसे मुलाकात। आपको पता है महराज जी क्या हो रहा है आपकी, आपकी पीठ पीछे क्या हो रहा है? आपको पता है कुछ? मुझे विजन ये पता चल रहा है, पता चल रहा है कि वो क्या कर रहे हैं। अच्छा सर, आज हमारे मेहमान राणा फैमिली, हमारे सुपरस्टार मोहम्मद राणा और महराज राणा। अब स्क्रीन ऑफ कीजिएगा, वो देख, मोहम्मद राणा साहब बड़े स्मार्ट हैं, वो देख लेते हैं कि क्या चीज चल रही है, स्क्रीन ऑफ कर दें। और अब होगा ये कि हम सवाल कुछ करेंगे, ब्लू स्टिक आपको रिप्रेजेंट करती है, पिंक स्टिक जो है वो महराज जी को, सेम गोज फॉर यू, ठीक है? सवाल मैं करूंगी, जिस सवाल का आप समझते हैं कि वो मैं करता हूँ या वो करती हैं, आप लोग उसी तरह से रेज करेंगे। हाँ, बैक वक्त आप लोगों ने रेज करना, ठीक है? पहला क्वेश्चन, सॉरी। अच्छा जी जी जी, कौन ज्यादा प्यार करता है? वाह, कौन पहले सोता है? नाराजगी में कौन सबसे पहले मनाता है? Who's always right? अच्छा जी, यहाँ पे थोड़ा सा हमें वो मिला है, किसका IQ ज्यादा है? Who's more smarter?
गुस्सा किसको ज्यादा आता है? टीवी रिमोट किसकी दस्तरस में होता है हमेशा, किसके कब्जे में? कौन पैसों के मामले में फजूल खर्च है? कौन ज्यादा जिद्दी है? कौन नखरे ज्यादा करता है? बहस करने की आदत किसको है? आर्ग्यूमेंट। बच्चे किससे ज्यादा डरते हैं? कौन बच्चों का, जिसे कहते हैं ना, ड्रीम पेरेंट है? वाह। किसने प्यार का पहले इजहार किया था? कौन ज्यादा रोमांटिक है? कौन गाड़ी सही चलाता है? किसको ऊंचाई से डर लगता है? किससे? ऊंचाई से। हाइटफोबिया। वाह जी वाह, थैंक यू सो मच, अमेजिंग सर। आप लोगों की इतनी कमाल किस्म की अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन कुछ जगहों पे आइए तो शिफ्ट कुछ जगह पे कौन कौन सी जगह गलत थी? आईक्यू। आईक्यू? हाँ, इसने मेरा कहा। हाँ, इन्हें आपने कहा, आपने उनका कहा। हाँ, क्या बात है ना, आप दोनों का लगता है आप दोनों का लगता है कि दूसरा बंदा ज्यादा स्मार्ट है, दूसरा बंदा ज्यादा इंटेलिजेंट है ना। और कौन हमेशा सही होता है उस पे भी आप दोनों ने फर्क बातेंगे। मैंने कहा ये सही, आपने कहा ये हमेशा सही होते हैं, उन्होंने कहा आप हमेशा सही होते हैं। वैसे कौन हमेशा सही होता है, हु इज द बॉस घर में? नोबडी। नोबडी इज द बॉस, जस्ट फ्रेंड्स एंड फ्रेंड्स, दैट्स इट। अच्छा, कोई किसी के ऊपर रोब नहीं जमाता ज्यादा? नहीं, नहीं। कोई किसी को कंट्रोल नहीं करता? नहीं, ये नहीं कि तुम ये क्या कर रहे थे, वहाँ क्या हुआ, ये क्यों हुआ, वो क्यों हुआ, जो कुछ हुआ सब पता है। अच्छा अच्छा, व्हाट इज द सीक्रेट ऑफ हैविंग अ गुड रिलेशनशिप मेनाजी? जस्ट बी फ्रेंड्स, दोस्तों की तरह जिंदगी गुजारें। स्पेशली औरत के लिए तो मैं कहती हूँ, एक जो बीमारी है शक, हाँ, आपने जिंदगी से वो अगर डिलीट कर दिया ना, तो यू विल हैव अ वेरी हैप्पी मैरिज। सुन लिया? बिल्कुल सही। सब औरतों के लिए ये हो सकता है, क्योंकि क्योंकि खूबसूरती जो है वो अल्लाह ताला ने बनाई है और अप्रिशिएट करने के लिए बनाई है। ठीक है, तो लेट योर हस्बैंड बी फ्री, और वो अगर अप्रिशिएट कर रहा है ब्यूटी, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। दैट्स इट, आई एम कमिंग। उसने घर वापस ही आना है। वाह। अच्छा, और बाकी अगर ये किसी को ज्यादा ही अप्रिशिएट करना शुरू हो जाए तो फिर क्या होगा? नहीं, वापस आने के तरीके भी औरत को आते हैं, वापस ले आने के लिए। अच्छा, काम खा में रोना शुरू कर देना? नहीं, रोती नहीं है औरत, ये हमारे ड्रामों तक है। वो हमारी आज की औरत नहीं रोती, सिर्फ थोड़ा सा एक वो नखरे शकरे होते हैं, रोती नहीं है। रोती नहीं है, सही। अरे, कभी आपको ये डर लगा कि जैसे हमारे यहाँ के मर्दों के एक एक बीवी है, दूसरी छुपाई हुई है, दूसरी मतलब एक खुफिया कुछ चल रहा है? डर लगा? खुफिया कुछ चल रहा है? कभी आपको कोई जहन में ऐसा कोई ख्याल आया हो, कोई रात को डर को उठ के बैठी हूँ आप? मैं मुझे मुझे ये पता है कि डिफरेंट नहीं, जो ख्वाब बहुत आते हैं, बहुत आते हैं मुझे, तभी मैं बचा हुआ। तो वो जब मैं ट्रैवल करती हूँ ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो मैं मोमर को यही कहती हूँ कि अगर आपकी शक्ल का नजर आएगा तो ऑब्वियसली आई विल नो। अच्छा, बिकॉज यू बीन है, आप होके गए हो यहाँ से, तो कुछ बच्चे होंगे जो एक्चुअली पता, यही जिंदगी, आप दोस्तों की तरह रहेंगे, खुशी और ये लम्हे याद रहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे हैं। अच्छा, अब अगर गलती से किसी बच्चे की शक्ल बनाना से मिल गई, एक हमारी बहुत बड़ी सुपरस्टार है, उनके घर बेटा पैदा हुआ, एक चैनल ने न्यूज लगा दी कि मुबारक हो जी, वो उनके घर बेटा पैदा हुआ है, तो जो गाने थे वो मोमर के साथ सारे लगे हुए थे, तो गाने थे ना मैं तो उनके हस्बैंड की कोई तस्वीर नहीं, कि दोनों कपल है, इनके घर बच्चा बच्चा हुआ है, तो कॉन्स्टेंट न्यूज नीचे ये हेडलाइन आ रही थी, इनके घर बेटा पैदा हुआ, और गाने मोमर और उनके सारे रोमांटिक गाने उन्होंने लगा दिए जब ये घर आए। मैंने कहा, और मैंने सिर्फ एक दुआ की थी, या अल्लाह मेरे तो शक्ल न जाए। मैंने कहा मानो या ना मानो।
मैंने कहा कहीं ना कहीं आपसे जरूर मिलेगी शक्ल। अच्छा मुझसे कैसे मिलेगी? कहते हैं कि जब आप किसी का ज्यादा सोचते हैं तो बच्चे की शक्ल हमेशा उस पे जाती है। एग्जैक्टली ऐसे होता है। सो 20 करोड़ आवाम में से औरतें कितनी हैं? तीन लोगों की शक्लें मिल रही है ना, 20 करोड़ 1 लाख। हाँ तो जो जो 19 करोड़ औरतें हैं, अगर वो उनमें से काफी हैं जो इनके बारे में अभी भी सोचती हैं, आई एम श्योर उनके बच्चों की शक्लें इन पे गई होंगी। और अच्छी बात है, बच्चा खूबसूरत होना चाहिए, इसमें कोई बुराई नहीं है। सोचे अच्छा आपके बच्चों की शक्लें इन पे, आप पे हैं ज्यादा मिलते रिजेंबलेंस, शी इज लाइक फादर लाइक मदर, दे आर मिक्सचर ऑफ दोनों। अच्छा जब कभी लड़ाई होती है इस बात पे, कोई शरारत करे तो होती है आप इसमें कि तुम पे गया ही तुम पे गया? नहीं यूजुअली वो है ही उस सारे उनकी जितने भी हैबिट्स है वो मोमर जैसी है, तो वो लड़ाई वाली बात आती नहीं, आती ही नहीं। नेवर सेज कि तुम पे गई है इस वजह से, क्योंकि इसको पता मेरे पे है। सही। अच्छा मोमरान साहब, फैमिली लाइफ एक और चीज है, फिल्म लाइफ, शोबिज लाइफ, ये आपका कोई भी वर्क लाइफ करियर जो है एक बिल्कुल एंटायरली फर्क है। वर्क लाइफ बैलेंस कैसे कैसे आप करते हैं, कि जब आप फिल्म में जाते हैं तो आप वहाँ की जिंदगी को वहाँ छोड़ते हैं, वहाँ की हीरोइंस को वहाँ छोड़ते हैं? ऑफ कोर्स लेकिन दैट इज माय वर्क एक्चुअली, दिस इज नॉट जस्ट शोबिज, दिस इज माय ब्रेड एंड बटर, दिस इज माय वर्क। मतलब मैं अगर घर से निकलूं तो मैं यही कहूंगा कि मैं ऑफिस जा रहा हूँ, जैसा लोग जाते हैं ऑफिस, काम करना है और घर आना है। और मेरी कभी आदत नहीं रही कि मैं काम के बाद बहुत ज्यादा सेट पे बैठा रहा हूँ या इधर उधर। आई कम्प्लीट माई वर्क एंड आई कम बैक टू होम। ठीक है। अच्छा किसी से इंस्पायर है कोई, अपना कोई हीरो जो कि आपको बहुत फैसिनेट करता हो, बॉलीवुड हॉलीवुड लॉलीवुड? मुझे पाकिस्तान में वहीद मुराद साहब। वाह, ऑल टाइम। अगर आप हीरो ना होते, फिल्म इंडस्ट्री में हीरो ना होते, तो क्या आप क्रिकेटर होते या? मैं बिल्कुल क्रिकेटर होता, बिल्कुल क्रिकेटर होता, या क्रिकेटर होता या फिर बाइकर होता। हैवी बाइक्स का भी शौक है? बहुत ज़्यादा। तो आपको सारे जो हैं वो हीरोज वाले शौक है, ग्रेट। अच्छा सर अब एक थोड़ा सा वो, ये हेडफोन है इसमें एक अदद गाना चल रहा है, वो गाना हम मेहनाज जी को सुनवाएंगे और आपको कुछ और गाने सुनवाएंगे। वो गाने जो है वो आपने सुन के ऐसे परफॉर्म करना है कि वो बगैर सुने उस गाने को समझ जाएं। अच्छा, कि आप उन्हें क्या समझा रहे हैं। अच्छा आने समझा रहे हैं मुझे, क्योंकि मुझे आवाज नहीं आपको आवाज नहीं आएगी। सो आप ये लगाएंगे और आप गाना सबसे मुश्किल पार्ट दे दिया। हां गाना प्ले करेंगे और फिल्म बता, वरना सर के एक्शन से तो मुझे भी समझ नहीं आ रहा था कि गाना है ना। सो आफरीन आपकी अंडरस्टैंडिंग भी आएंगे, आप पता नहीं कैसे समझ आ गए थे कि। अच्छा जी तो अब आप हेडफोन लगाएंगी और दूसरा गाना प्ले करेंगे सारे पक्ष। कोई तुच्छा कहा, ये दिल आपका हुआ। क्या बात है यार, आपको मियां की टी शर्ट हिरन ने क्या कपड़े पहने हुए थे वो याद है, गजरा भी पहना हुआ। जावेद शेख साहब जब हम लोग ये गाना कर रहे थे तो मैंने सिर्फ एक ब्लू स्वेटर पहना हुआ था, तो यही आई थी। नहीं नहीं नहीं
शेख साहब की शर्ट उतरवा दी, शर्ट पहनो ऊपर वो लेना है वो जो स्टाइल आया था यहाँ स्वेटर हाँ। अच्छा वो मैंने कहा शेख साहब अच्छा नहीं लग रहा, यार क्या कर रहा है यार शर्ट उतार, शर्ट उतार कपड़े, उन्होंने कहा वो तो गाड़ी में जो है वो ही है, मैंने कहा शेख साहब अपनी शर्ट उतार दें अपनी इसको पहना है फिर ये स्वेटर ऐसे रखे, वो लोग जो आई थी वो क्या बात है, अब मेरी बारी तो नहीं है ना, नहीं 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 मैं आम नहीं करेंगी लेकिन गाना प्ले करें, मैं मारा गया मैं तो बूझ ही नहीं। अच्छा वजह बता दें आपके ख्याल में हस्बैंड को क्यों जाता है क्रेडिट भाई? इसलिए कि हस्बैंड जो होता है ना वो ज्यादा देर बाहर रहता है और बीवी जो होती है ना वो घर में रहती है, लेकिन हस्बैंड को जो है ना वो बीवी को देखना उसका ज्यादा बनता है, बीवी तो ऑलरेडी घर में होती होती है। पीछे दीजिएगा उनको दीजिएगा, आपने क्यों कहा कि बीवी का हाथ ज्यादा है इनकी कामयाब शादीशुदा जिंदगी में? वजह ये बताए ना पहले कौन आ रहा है अब बताओ मुझे तुम बच्चों की देखभाल अपने घर को संभालती है खामत को अच्छा टाइम देती है घर को संभालती है शादी के नहीं है पकड़ा हुआ उसने बीवी का घर को संभालने में बड़ा किरदार है मर्द का बाहर किरदार है बीवी का घर में घर का बड़ों का बच्चों का ना कर मेरे बादशाह बोले बोले आप भी बोले आप भी बोले बताइए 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 आपके ख्याल में नहीं क्रेडिट दोनों को जाता है थैंक यू ग्रेट थैंक यू वेरी मच और जेन्युइनली क्रेडिट दोनों को ही जाता है कि मेरी जो कि ज्यादा गलतियां हैं वो माफ कर देती हैं तो मेरी भी बहुत ज्यादा है जो ये माफ कर क्रेडिट दोनों को ही जाना चाहिए। अच्छा एक बात जो मैंने ऑब्जर्व की है जिन लोगों में ब्रेकअप होता है ना उनमें एक गलती होती है और कोई हो ना हो वो गलती होती है दूसरे को माफ ना करने की सलाहियत ना होना ये वो गलती मैंने है। माफी मांगी थी ना इससे एक दफा तो बताना क्या हुआ वो लिबर्टी के राउंड अबाउट पे ढोल वाले होते हैं ना तो मैं नाराज थी क्योंकि हम रात का खाना इकट्ठे खाते हैं तो ये सुबह 6 बजे तक आए और मैं भूखी बैठी रही क्योंकि शूट प्रोलॉन्ग कर गई 3 बजे और प्रोलॉन्ग कर गई और ये पहुंच नहीं सके और मैं भूखी बैठी रही तो मैं बहुत नाराज थी हाँ। तो फिर पूरा दिन नाराजगी में गुजरा फिर ये अगले दिन शाम को मुझे वहाँ लेके गए ठीक है और शाम को इन्होंने वहाँ जाके ढोल वालों को सबको कहा कि गाड़ी के पास तुम लोगों ने आना है गाना गाना है ढोल बजाना है कि भाभी मान जाओ और मैं डांस करूंगा और लोग रुक के सिर्फ ये देख रहे थे कि यहाँ कोई शूट चल रही है मोमर आना ढोल की बीट है हमारे पास सर आपने बेगम साहब को बनाना है ढोल नहीं ढोल बजा और मैं वो सारे कह रहे मैंने कुछ नहीं किया वो सारे कह रहे भाभी मान जाओ भाभी मान जाओ बस स्वीट आपने इस तरह से माफी मांगी तो आप गाने गा के माफी मांगते हैं बहुत दफा नहीं अच्छा फिर आप नहीं फरा गाना बहुत अच्छा गाता है मोमर ये क्या फरा मोमर गाना बहुत अच्छा गाता है ये ढोल हम बजा रहे वाह वेरी स्वीट तो कभी आपने भी ऐसे माफी मांगी है कि ना जी तौबा कर मुझे मौका नहीं मिला क्योंकि हमेशा यही मांगता है माफी अच्छा हाँ। आपके अंदर वो स्टारडम नहीं आता कि हाँ समझती क्या है घर जाके कौन सा स्टार आई थिंक मैं हमेशा मेरी यही कोशिश होती है कि शी शुड फील लाइक अ क्वीन वाह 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 इनके साथ के और बंदे भी हैं अवेलेबल मार्केट में नहीं एक ही है लिमिटेड एडिशन था वो मैंने ले लिया अब अगर किसी ने फोटो कॉपी कराना है वो अलग है वो अलग काम अब अपनी अपनी किस्मत जो है एग्जैक्टली माशाल्लाह वेरी लकी कपल आप एक फिल्मी स्टार तो है ही हमारे शोबिज इंडस्ट्री का एक फख्र तो है ही बट एज अ पर्सन आपको जाना है एज कपल आपको जाना इज वंडरफुल ये बहुत अच्छी एंड पॉजिटिव एग्जांपल है कि हमारी सोसाइटी में अच्छे कपल्स अच्छी फैमिलीज जो हैं वो एग्जिस्ट करें क्योंकि आप लोग रोल मॉडल सिर्फ ड्रेसेस के या कॉस्ट्यूम्स के नहीं होते बल्कि आप लोग सोसाइटी के पूरे जो हैं वो रिप्रेजेंटेटिव हैं और आप उनके रोल मॉडल हैं एंड यू बीइंग हिज मैनेजर माशाल्लाह जिस तरह से आप मतलब हस्बैंड एंड वाइफ की टीम है ये एक बड़ी जबरदस्त कमाल बात है ये फास्ट बॉलर है मैं बैट्समैन हूँ
बट मैं यही कहूंगा कि लिटरली आई जस्ट वांटेड टू से दैट मेनाज ने भी आपको कहा था अभी ब्रेक में कि दिस इज फॉर द फर्स्ट टाइम मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यार ये शो खत्म नहीं होना चाहिए. आई एम जस्ट लविंग दिस शो. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू वेरी मच. वरना एक घंटे के बाद ना घड़ियों पे जाना शुरू होता है यार कब खत्म होगा यार खत्म कर. वंडरफुल हैविंग यू. आई लव द शो. थैंक यू वेरी मच. विद ऑल द बेस्ट विशेस वी लुक फॉरवर्ड टू हैव यू अगेन. इंशाल्लाह. सो हमें बहुत मजा आया आपके यहाँ आने से. हमारी यू मेड आवर डे. थैंक यू वेरी मच फॉर दैट. वक्त हो गया है इजाजत लेने का. सो हमसे इजाजत लेंगे आपसे इस दुआ के साथ हर सुबह खुशगवार और हर खुशगवार सुबह का अंजाम बखैर. कल फिर मिलेंगे इंशाल्लाह. लेकिन जाते जाते खूबसूरत सा मेडले है मोहम्मद राना साहब के ऊपर फिल्माए गए गानों का. मैं चाहूंगी कि वो गाने प्ले किए जाएं और उसमें साइमा सना की जगह मैं नाज हूं.